हेलो बच्चों, लेट्स रीड द क्वेश्चन. द क्वेश्चन से स्टेटमेंट वन गिवन है हमें. एस्थमा इज अ डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग कॉजेज व्हीजिंग. स्टेटमेंट टू गिवन है एस्थमा इज ड्यू टू इन्फ्लेमेशन ऑफ ब्रोंकाई एंड ब्रोंक्यूल्स. ठीक है. सो एस्थमा पहली बात तो सबसे पहली बात कि ये रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है. ठीक है. रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर में बेसिकली क्या होता है, अस्थमा के अंदर ब्रोंकाई और ब्रोंक्यूल्स के अंदर इन्फ्लेमेशन हो जाता है. उस वजह से क्या होता है, जैसे मानो कि ये ब्रोंक्यूल है एंड ये एल्वेलाई है. ठीक है. सो यहाँ पे अगर इन्फ्लामेशन हो गया तो ये क्या करेगा, यहाँ पे जो सेल्स प्रेजेंट होते हैं वो एक्स्ट्रा म्यूकस रिलीज करते हैं. एक्स्ट्रा म्यूकस रिलीज करेंगे और यहाँ पे ये जो पाथवे है ये क्या हो जाएगा, नैरो हो जाएगा. पाथवे नैरो होने की वजह से क्या होता है, ब्रीदिंग में डिफिकल्टी होती है. ठीक है. सो फर्स्ट स्टेटमेंट दे रखा है एस्थमा इज अ डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग कॉजिंग व्हीजिंग. तो व्हीजिंग साउंड आने लगता है जब ब्रीदिंग करते हैं. ठीक है. सो ये स्टेटमेंट करेक्ट है. देन सेकंड स्टेटमेंट दे रखा है कि इट इज ड्यू टू इन्फ्लेमेशन ऑफ ब्रोंकाई एंड ब्रोंक्यूल्स. तो ये भी स्टेटमेंट करेक्ट है. हमारी दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है. और स्टेटमेंट टू जो है वो वन को एक्सप्लेन भी करती है कि इसकी इन्फ्लेमेशन की वजह से क्या हो रहा है, डिफिकल्टी हो रही है ब्रीदिंग में, और उस डिफिकल्टी की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको व्हीजिंग कहते हैं. ठीक है. फर्स्ट दे रखा है बोथ स्टेटमेंट वन एंड टू आर करेक्ट एंड टू एक्सप्लेन्स वन. तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट चला जाएगा. सेकंड दे रखा है बोथ स्टेटमेंट वन एंड टू आर करेक्ट बट सेकंड डज नॉट एक्सप्लेन वन. सो ये इनकरेक्ट हो जाएगा. इसमें सेकंड स्टेटमेंट को फॉल्स दे दिया, ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा. फोर्थ ऑप्शन में दोनों को फॉल्स दे दिया है तो ये भी इनकरेक्ट हो जाएगा. हमारा फाइनल आंसर चला जाएगा आंसर नंबर वन. आई होप कि आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया है.